जिसे वैज्ञानिक रूप से प्रूनस डुल्सिस के नाम से जाना जाता है। यह एक अत्यधिक बेशकीमती अपनी पोषण संबंधी समृद्धि के लिए जाना जाता है। पोषक तत्वों का पावरहाउस। बादाम पोषक तत्वों का एक केंद्रित स्रोत है। प्रोटीन, फाइबर, विटामिन, विशेष रूप से विटामिन ई और आवश्यक खनिज जैसे मैग्नीशियम और कैल्शियम। हृदय स्वस्थ वसा। बादाम में अधिकांश वसा हृदय स्वस्थ मोनोअनसेचुरेटेड वसा होती है। हृदय संबंधी लाभों से जुड़ा हुआ है। एंटीऑक्सीडेंट गुण। बादाम में विटामिन ई और फ्लेवोनॉइड सहित एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर में ऑक्सीडेटिव तनाव और सूजन से निपटने में मदद करते हैं। हड्डियों का स्वास्थ्य। कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे खनिजों की उपस्थिति योगदान देती है। मजबूत और स्वस्थ हड्डियों को बढ़ावा देना।